अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी है मीरा न्यू और टोटल ये 32,000 किलोमीटर चली हुई है। और गाड़ी में एक मसला आ गया, गाड़ी नॉकिंग कर रही थी, तो नॉकिंग कर रही थी, हमने इसका ट्यूनिंग करा। तो काफ़ी इसमें जब से गाड़ी ली है ट्यूनिंग वगैरह नहीं हुआ था, तो हमने इस गाड़ी का ट्यूनिंग भी करा, हर चीज़ करके देख लिया। गाड़ी में नॉकिंग नहीं गई, तो हमने इसका पेट्रोल चेक किया, तो पेट्रोल में हमें गड़बड़ लगा, तो हम इसका टैंक खोल रहे हैं। टैंक खोल दिया हमने, इसका ये गेज खोला जा रहा है इसके अंदर। जब हमने सही पेट्रोल और ख़राब इसका जो पेट्रोल है उससे हमने कंपेयर किया, तो काफ़ी फ़र्क नज़र आया हमें। तो हम इसका सारा पेट्रोल निकालेंगे, उसके बाद गाड़ी की ट्राई करेंगे क्या कहते हैं गाड़ी। तो ये देख सकते हैं इसकी फ़िल्टर की सफाई भी हो गई है, फ़िल्टर ओके कर दिया, साफ़ कर दिया। और ये टैंक है इसका माशाल्लाह नीट एंड क्लीन हो गया, तो देख सकते हैं। तो अब हम इसमें साफ़ पेट्रोल डालेंगे, वी पावर या सुपर जो है, और फिर उसके बाद चलाएंगे गाड़ी को। जी तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं हम, और 2-4 किलोमीटर चला चुके हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ने कोई नॉकिंग नहीं की। बहुत लाइट चल रही है, बहुत हल्की चल रही है। नई गाड़ी थी, इसमें किसी ने E10 या ईरानी मिक्स पेट्रोल डाल दिया था,